ये गाड़ी भी तो प्लान है कुछ खाने का, देखते हैं क्या है फ्रिज में, क्या कुछ रखा तो है। मीठा मीठा खाते हैं पहले, सेब खाएंगे क्या, यही खाते हैं। पानी भी रख लो भैया, खाएंगे मीठा और पानी पिएंगे मस्त। चलते हैं रूम में। अंधेरा देख रहे हैं, थोड़ा अंधेरा देखना पड़ेगा क्योंकि भाई रात के बज रहे हैं अभी 12:15 और मैं काम करके जस्ट उठा हूँ, तो थोड़ा तो भाई खाना पीना बनता है ना। तो मेरा सनी को कैसे भूल गया मैं, एनर्जी वाली चीज़। हर तरफ अंधेरा अंधेरा। सोचा ये वीडियो को रात में क्यों नहीं स्टार्ट कर लिया जाए। और अभी लगभग घड़ी में 12:30 बज चुके हैं। तो घड़ी में बज चुके हैं 12:30 और जगने का मेन कारण ये है कि मेरा सारा काम रात में ही होता है। सारी वीडियो एडिटिंग वगैरह सब कुछ रात में ही मैं करता हूँ। और इस समय रात में जगना भी थोड़ा इम्पोर्टेंट और भी खास हो गया है क्योंकि भाई अगल बगल गाँव में चोरियाँ काफ़ी हो रही हैं। कुछ अफवाह है, कुछ सही भी है, तो थोड़ा सा सतर्क रहना भी ज़रूरी है। इसलिए कभी कभी यहाँ पे वॉक करते हैं छत पे। इसे स्टार्ट कर लेते हैं। और जो रिसेंट में वीडियोस को आपने रिस्पॉन्ड दिया वो काफ़ी बेहतरीन लगा, काफ़ी अच्छा लगा। जो नए लोग जुड़े हैं उन सभी को एक बार दिल से थैंक यू। और जो लोग सोशल मीडिया से जुड़ना चाहते हैं उनको वो लोग फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम वगैरह पे, डिस्प्ले पे देख सकते हैं। सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगी। इसमें बच्ची पकड़ने वाले का जो गिरोह निकला है, चोरी करने वाले का जो गिरोह निकला हुआ है, काफ़ी डरावना माहौल हो चुका है सुल्तानपुर सिटी में। अब पता नहीं ये सारी जगह पे हो रहा है कि केवल यहीं हो रहा है, बट भाई डर काफ़ी ज़्यादा है। बट का भाई मैनेज कर ले रहा है सब कुछ। एक दिन तो हम लोग पूरी रात जगे थे। वन मोर थिंग जो मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि भाई रियलिटी से कभी भागो। जो आपकी रियलिटी है वो वही सब कुछ है और उसके साथ चलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये पंच रास्ते पर, वो भी हम लोग पंच रास्ते पे हैं। आज सर्विस कराना है गाड़ी इस वाली को भैया की, और पहले वेल्डिंग कराएंगे। यहाँ पर थोड़ा काम है इसमें, तो आज का पूरा दिन इसी में जाना है। गाड़ी बन रही है पीछे। यहाँ पर सारी चीज़ें जो है एकदम बढ़िया से सब कुछ करा करके कुछ चलेंगे, गाड़ी सर्विस करवाएंगे। सभी का स्वागत है इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये देखिए छोटा जा रहा है, छोटी मोटी चीज़ें जो टूटी हुई हैं एकदम डाउन टू अर्थ भाई। भैया के यहाँ आ चुके हैं गाड़ी को दिखाने। आज गाड़ी पूरी सर्विस होगी अपने अकॉर्डिंग। इसमें थ्रोटल से लेकर के ब्रेक, क्लच वायर, हेडलाइट और थोड़ा सा इंडिकेटर वगैरह सारी चीज़ें चेक होंगी इसमें। बाकी सारी चीज़ें जुड़वा दिए, जो जुड़वाना था देखिए पूरा जुड़ गया है। ये यहाँ पे हल्का सा यहाँ पे जुड़ा हुआ है। ब्रेक वगैरह पकड़ रही है, सारी चीज़ें बनवाते हैं अभी। सबसे ज़्यादा लेट यार यहाँ होता है, गाड़ी खड़ी अभी तक खुली नहीं है, पता नहीं कब सर्विस होगी, या तो ये जुटे हैं दूसरे गाड़ी में। यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि समय बहुत लगता है भाई। जिसके पास समय वो वही है, मेरे पास इतना समय रहता नहीं है। अब देखते हैं कब तक स्टार्ट होता है। एक बार लगभग काम स्टार्ट हुआ है, 1.5 घंटे हो गया भाई लेके आए यादों के। अब शुरुआत हो चुकी है काम, देखते हैं कब तक सर्विस होती है। फिल्टर अभी साफ हुआ है।
भजन चल रहा है बढ़िया। दर्शन कर लो दर्शन। ये गाड़ी भी पीछे बन रही है, अब देखते हैं कब तक कितना समय लगता है बनने में, कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन लगभग सुबह से आया हूँ और आई होप बन जाए 15-20 मिनट, आधे 2 घंटे तो लगना है, आधे घंटे ज़्यादा लगेगा। देखिए पीछे बन यादव भैया लग गए हैं बनाने में, ये देखिए यादव भैया, ये गाड़ी बन गई और अभी जस्ट काफ़ी समय लग गया, लगभग 6 घंटे। अभी आए हैं सुल्तान के यहाँ पे कुछ खाएंगे, उसके बाद यहाँ से चलेंगे, एक बार दिखाते हैं सुल्तान का चाइनीज़ चिकन कॉर्नर। तो भाई खाते हैं फिर निकलते हैं यहाँ से, वो बहुत जोर से लगी क्योंकि सुबह से कुछ खाए नहीं है, और खा करके फिर यहाँ से चलते हैं। बर्गर, वेज आइटम में ये सब चीज़ें हैं, नॉन वेज में ये सब चीज़ें हैं। वीडियो कैसी लगी बताइएगा नीचे कमेंट करके, और मज़ा तो आया होगा पूरा वीडियो में। तो छोटी थी लेकिन शॉर्ट और सिंपल वीडियो थी। जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो काफ़ी डिसेंट होने वाली है, तो उसको देखिएगा, लाइक से सब्सक्राइब कर दो चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय। अरे यार तीसरा टेक लेते यार आप।